12वीं के बाद बीए करना उतना ही ज़रूरी है जितना मरने के बाद 13वीं करना। होता कुछ नहीं, बस आत्मा को शांति मिल जाती है। कल गन्ने के ठेले पर रस पीते टाइम हार्ट अटैक आते आते बचा जब एक महिला इम्प्रेशन झाड़ते हुए बोली, ब्रो प्लीज गिव मी कालो नमक। संता ने बैंक लोन पर एक कार ली। लोन नहीं चुका पाया तो बैंक वाले कार उठाकर ले गए। उदास संता, पहले पता होता तो शादी भी लोन लेकर करता। क्या आप जानते हैं कि तारक मेहता का उल्टा चश्मा में गोकुल धाम सोसाइटी की सभी औरतें खुश क्यों रहती हैं? क्योंकि वहाँ एक भी सास नहीं है। पप्पू पहली बार डेट पर गया और लड़की काफ़ी रोमांटिक हो गई। पप्पू, क्या मैं पहला लड़का हूँ जिसको तुमने पहली मुलाकात पर इतना प्यार दिया? लड़की, अरे यार, तुम सब लड़कों के पास पूछने को कोई और सवाल नहीं होता क्या? प्रेमी अपने प्रेमिका के बाप से शादी का हाथ मांगने गया। प्रेमिका का बाप गुस्से में, मैं यह बिल्कुल बर्दाश्त नहीं कर सकता कि मेरी लड़की एक निकम्मे आदमी के साथ अपनी ज़िंदगी गुजारे। प्रेमी, बस अंकल, इसीलिए मैं आपकी लड़की को आपके घर से ले जाना चाहता हूँ। बस में एक आदमी अपने 9 बच्चों के साथ जा रहा था। बच्चे बहुत शोर कर रहे थे। इतने में एक बुजुर्ग अपनी लाठी से ठक ठक करते हुए चढ़े। बच्चों का बाप बोला, हजरत, आप अपनी लाठी के आगे रबड़ चढ़ा लें तो ये शोर नहीं करेगी। बुजुर्ग, अगर यही काम तूने किया होता तो इतना शोर न होता।